Hello students, how are you? Myself Hobik Roy from the Mathematics Sci Conventional, your mathematics teacher. So today we will discuss some questions from the differentiation logarithmic functions. And in the last lecture, we had solved various questions from this logarithmic function chapter. So you will solve some important questions, some conceptual questions from this logarithmic function differentiation, which are very, very important for the board exams as well as for the entrance exam. Okay, so ye sab questions hum log ko kuch karna hai, that and the solving of these questions will make us confident. Okay, so you need to be very much confident while you are solving the different questions. Okay, so just remember this thing. Just let's start our first question, which is very, very important for the board exam. Just you can see in the previous year questions, if you check the previous year's questions, then you can see that multiple times this question came. Okay, just write the first question, and it is from NCERT also. Okay, just write the first question. It means find dy by dx. Everywhere the question pattern is same. Dy by dx tumhe nikalna hai, dy by dx nikalna hai, aur yahan par y given hai kya? x plus 1 by x whole to the power x, okay, and plus x to the power ulta yahan par a, theek hai, aisa question. Ab matlab problem ye hai, jab aisa type ka questions diya jaye, theek hai, y equals to kya hai, x plus 1 by x whole to the power x और x टू दी पावर x प्लस 1 बाई x, दो अलग अलग टर्म है विद द वेरिएबल पावर. सो वी कांट दिस यूज दिस लॉग हियर. नाउ द क्वेश्चन इज, सर आपने तो बोला था वेरिएबल पावर होने से ही तो आपको लॉग यूज करना है बोथ साइड, तो व्हाई शुडंट आई टेक दिस लॉग ऑन बोथ साइड हियर? व्हाई आर यू टेलिंग दिस थिंग, यहां पर लॉग यूज नहीं करना है बोथ साइड? क्योंकि बेटा यहां पर देखो बीच में एक प्लस साइन दिखाई दे रहा है, यहां पर बीच में प्लस साइन, तो दैट मींस यू कांट लॉग, कांट यूज दिस लॉग अंटिल एंड अनलेस दिस प्लस साइन इज रिमूव्ड फ्रॉम दिस एक्सप्रेशन. नाउ हाउ इज दिस पॉसिबल? द प्लस साइन को आप कैसे रिमूव कर देंगे? इट इज नॉट पॉसिबल. ऐसा पॉसिबल नहीं होता है. कोई भी साइन को रिमूव कैसे कर देंगे हम लोग? ठीक है, हाँ एक प्रोसेस है, इसको हम लोग यूज कर सकते हैं. ठीक है, ऐसा प्रोसेस ये लिखो, मतलब इस टाइप का क्वेश्चन जब आए ना, बीच में प्लस माइनस हो, तब आपको यही प्रोसेस अप्लाई करना है. ओके, लेट यू इक्वल्स टू एक्स प्लस 1 बाई एक्स होल टू दी पावर एक्स, वी इक्वल्स टू एक्स टू दी पावर एक्स प्लस 1 बाई एक्स, अलग अलग कर दिया मैंने. अब यहां पर बोथ साइड लॉग लेके काम करेंगे. ठीक है, लॉग यू, ठीक है ना, समझ में आया ना ये टारगेट क्या है मेरा? लॉग यू, और इधर क्या होगा, पावर सामने आ जाएगा, लॉग एक्स प्लस 1 बाई एक्स. ठीक है, अब बोथ साइड डिफरेंशिएशन करेंगे यहां पर, ठीक है ना, तो क्या होगा, लॉग यू का डिफरेंशिएशन क्या होगा, 1 बाई यू, यू का डिफरेंशिएशन क्या होगा, डीवाई बाई डी एक्स. यहां पर क्या होगा, यू इंटू वी, that means x ddx of ddx of log x plus 1 by x, ठीक है, फिर plus log x plus 1 by x and then ddx of x. ठीक है, तो क्या होगा यहां पर देखो, तो 1 by u du by dx, क्योंकि log u का डिफरेंशिएशन पहले log का होगा फिर u का होगा, log का डिफरेंशिएशन 1 by u, जो भी टर्म log के साथ चिपका हुआ है वो टर्म ही क्या आएगा, 1 by u, और u का डिफरेंशिएशन du by dx हम लोग जानते हैं. फिर ये x ddx of log, log का डिफरेंशिएशन दैट मींस 1 by, अब log के साथ जो भी है वो आपको लिख देना है, 1 by this, and then ddx of x plus 1 by x plus log
x plus 1 by x, dx of x means 1, no need to write this line. तो यहां पर क्या होगा, du by dx, यहां पर u, हाँ, तो यहां पर शायद क्या होगा, x square by x square plus 1, dx of x means 1 minus 1 by x square plus log x plus 1 by x. ठीक है, du by dx, u means क्या है, x plus 1 by x whole. ठीक है, तो यहां पर x square plus 1 और into, इसको अगर मैं थोड़ा यहां पर LCM करूं, x square minus 1 by x square plus log x plus 1 by x. ठीक है, अब यहां पर थोड़ा आप लोग ये से du by dx, ठीक है, यहां पर क्या है, थोड़ा उसको आराम से, ये x है, ये सब x है, याद रखना कोई n नहीं है यहां पर, x plus 1 by x whole to the power x, यहां पर देखो ये दोनों कैंसिल, that means x square minus 1 by x square plus 1 plus log x plus 1 by x. ठीक है, ये है आपका du by dx का वैल्यू. Similarly we can find dv by dx also. ठीक है ना, तो सबसे पहले तो मुझे log लेना है, log भी, और इधर ये जो पार्ट है ना ये सामने आ जाएगा, ये log x, राइट, तो log b का डिफरेंशिएशन 1 by b dv by dx होता है, और ये तो u into b होगा, u ddx of b plus b ddx of u, है कि नहीं, तो ये तो सिंपल है, एक ही तरीके से जा रहा है, कोई डिफरेंस नहीं है यहां पर, u ddx of b plus b ddx of u, राइट, तो ये हो जाएगा, देखो dv by dx, b तो उधर चला जाएगा, और इधर x plus 1 by x, ddx of log x मतलब क्या है, 1 by x, इसका आंसर क्या होगा, 1 by x, क्लास 11 से हम लोग को ये फॉर्मूला मिला है, ddx of log x मतलब 1 by x होता है, हम लोग जानते हैं, नया कुछ नहीं है, ठीक है, फिर प्लस log x, और यहां पर क्या होगा, 1 minus 1 by x square, ddx of x मतलब 1 होता है, और ddx of 1 by x मतलब क्या होता है, minus 1 by x square, minus 1 by x square, ठीक है ना, ddx of 1 by x, that means x to the power minus 1, तो power का formula हम लोग जानते हैं, देखो, ये है ना formula, तो minus 1 to the power this, इसका मतलब क्या होता है, ठीक है ना, बस, तो dv by dx equals to, v मतलब यहां पर क्या है, x to the power x plus 1 by x, हाँ, यहां पर क्या होगा, x square plus 1 by x square, ठीक है, plus x square minus 1 by x square into log x, ये है dv by dx का चलो, ठीक है, अब यहां पर आ जाते हैं, इसको इक्वेशन नंबर 1 दे दो, from 1, ठीक है, इक्वेशन नंबर 1, अगर यहां पर इसके जगह u और इसके जगह v आपने लिख लिया, दैट मींस y इक्वल्स टू क्या होगा, u plus v, क्योंकि आपने एज्यूम किया था, यू हैव एज्यूम्ड, ओके, मुझे तो निकालना है क्या, dy by dx का वैल्यू निकालना है, तो दैट मींस बोथ साइड मुझे x के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन करना है, तो dy by dx होगा, अब u को x के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन du by dx होगा, v को x के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन dv by dx होगा, and I think now you know the value of du by dx and dv by dx respectively. Just put there values. Du by dx का वैल्यू ये है. बिठाओ यहाँ पर. Dv by dx का वैल्यू ये है. Just put the values. ठीक है?
dy बाई डी एक्स यहाँ पर क्या होगा, देखिए ये बिठाइए, du बाई डी एक्स का वेलो देखिए, du बाई डी एक्स का वेलो कौन सा है ये, तो ये बिठा दो यहाँ पर क्या, x प्लस वन बाई एक्स होल टू दावर एक्स, एक्स स्क्वायर माइनस वन बाई एक्स स्क्वायर प्लस वन प्लस लॉग एक्स प्लस वन बाई एक्स, ठीक है, और इधर प्लस डीबी बाई डी एक्स का वैल्यू देखिए, ये है डीबी बाई डी एक्स का वैल्यू, ठीक है, तो डीबी बाई डी एक्स का वैल्यू, ये जो भी है ना, तो भी की जगह ये बिठाओ, ये है डीबी बाई डी एक्स यहाँ पर लिखा हुआ है, देखो एक्स टू दी पावर एक्स प्लस वन बाई एक्स और ब्रैकेट में रहेगा एक्स स्क्वायर प्लस वन बाई एक्स, आंसर थोड़ा लंबा होता है, वही उसका मतलब मेन चीज है, बाकी तो एकदम इजी है, है? बाकी एकदम इजी है, प्रोसेस ये है, हर जगह यही प्रोसेस आप अप्लाई करेंगे जब इस टाइप का क्वेश्चन आ जाए, बीच में प्लस साइन या फिर माइनस साइन देके क्वेश्चन आ जाए, जैसे लास्ट ईयर एक क्वेश्चन ऐसा आया था, ठीक है, बीच में प्लस साइन देके ऐसा एक क्वेश्चन आया था, आपको एनसीईआरटी में भी मिलेगा इस टाइप का क्वेश्चन, ठीक है, ओके, फिर उसके बाद एक क्वेश्चन लिखिए, फिर उसके बाद एक क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू, ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू, इफ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एक्स टू दी पावर 13 इंटू वाई टू दी पावर 7 इक्वल्स टू एक्स प्लस वाई होल टू दी पावर 20, then prove that dy by dx equals to y by x, ये आपको प्रूफ करना है, तो given स्टार्ट करिए, given x to the power 13 y to the power 7 तो इधर x plus y whole to the power 20, तो मुझे तो लग रहा है यहाँ पर log बहुत सारे, अगर log लूंगा तो that will be easier, ओके यहाँ पर इजी होगा ये, तो बोथ साइड अगर मैं लॉग लू, जस्ट टेक द लॉग ऑन बोथ साइड, लॉग एक्स टू दी पावर 13 इंटू वाई टू दी पावर 7 और यहाँ पर लॉग एक्स प्लस वाई होल टू दी पावर 20। अब जैसे कि हम लोग फॉर्मूला जानते हैं, लॉग ए बी का फॉर्मूला क्या होता है, लॉग ए प्लस लॉग बी, लॉग ए प्लस लॉग बी, ये फॉर्मूला हम लोग जानते हैं, तो यहां पर क्या होगा, लॉग ए प्लस लॉग बी और यहां पर पावर तो सामने आ जाएगा लॉग एक्स प्लस वाई, अब उसको तोड़ना नहीं है, उसका कोई प्रोसेस नहीं है, ऐसे ही रहेगा ये, ठीक है, अब पावर जो है ना सामने आ जाते हैं, ये तो हम लोग जानते हैं 13 लॉग एक्स और इधर 7 log y और इधर 20 log x plus y. Now you can take the differentiation on both sides because ultimately you need to find the value of dy by dx. अब यहाँ पर dy मतलब ddx of this whole thing निकालिए. 13 ddx of log x plus 7 ddx of log y से 20 dx of log x plus y, ठीक है, राइट, अब यहां पर कंटिन्यू अगर करेंगे तो क्या होगा, 13 by x, क्योंकि dx of log x means इसका डिफरेंशिएशन क्या होता है 1 by x, तो 13 by x होगा, फिर प्लस 7 और dx of log y means 1 by y होगा, और y का भी तो आपको डिफरेंशिएशन दिखाना पड़ेगा बिकॉज यू आर डिफरेंशिएटिंग विद रेस्पेक्ट टू x, अब x के अलावा कुछ दूसरा कुछ वेरिएबल रहे उसका डिफरेंशिएशन तो अलग से आपको दिखाना पड़ता है कि नहीं, तो राइट साइड में क्या होगा 20 ddx of log x plus y मतलब है 1 by x plus y, फिर उसके बाद ddx of किसका दिखाना पड़ेगा x plus y का दिखाना पड़ेगा है कि नहीं, तो यहां पर क्या है 13 by x plus 7 by y dy by dx equals to
ट्वेंटी बाई एक्स प्लस वाई, और ब्रैकेट में रहेगा वन प्लस डी वाई बाई डी एक्स, क्योंकि डी डी एक्स ऑफ एक्स मीन्स वन, डी डी एक्स ऑफ वाई मीन्स डी वाई बाई डी एक्स। अब जितना सारा डी वाई बाई डी एक्स का पार्ट्स हैं सबको एक साथ और बाकी सब राइट साइड में लेके चले जाओ, तो सेवन बाई वाई डी वाई बाई डी एक्स माइनस ट्वेंटी बाई एक्स प्लस वाई डी वाई बाई डी एक्स इक्वल्स टू ट्वेंटी बाई एक्स प्लस वाई माइनस थर्टीन बाई एक्स, ठीक है ना। अब तो आपको कैलकुलेशन करना है, डी वाई बाई डी एक्स कॉमन लो, यहां पर क्या होगा सेवन बाई वाई माइनस ट्वेंटी बाई एक्स प्लस वाई, कैलकुलेशन करते रहिए आराम से, यहां से प्रूफ निकल जाएगा एक्स प्लस वाई इंटू एक्स। तो यहां पर ट्वेंटी एक्स माइनस थर्टीन एक्स माइनस थर्टीन वाई, ठीक है। तो यहां पर क्या होगा डी वाई बाई डी एक्स, यहां पर भी सेम सेवन एक्स प्लस सेवन वाई माइनस ट्वेंटी वाई, और इधर y इंटू एक्स प्लस वाई इक्वल्स टू इधर क्या होगा सेवन एक्स माइनस थर्टीन वाई बाई एक्स प्लस वाई इंटू एक्स, ठीक है। तो बस डी वाई बाई डी एक्स इक्वल्स टू सेवन एक्स माइनस थर्टीन वाई डिवाइड बाई सेवन एक्स माइनस थर्टीन वाई, ठीक है। और इधर रहेगा वाई बाई एक्स, लो ये दोनों भी कैंसिल, तो अल्टीमेट आंसर क्या है वाई बाई एक्स, ये तो प्रूफ करना था प्रूफ। तो मतलब बहुत ही सिंपल है, जस्ट यू हैव टू बी वेरी मच पेशेंस, नो नीड टू हैव वेरी मच पेशेंस, ओके। आराम से प्रूफ तो ऑटोमेटिकली आएगा, ठीक है। प्रूफ यहाँ पर कोई बड़ा चीज तो है नहीं, ठीक है। फिर उसके बाद और एक क्वेश्चन करेंगे, इफ इफ ठीक है, इफ क्या है क्वेश्चन, e टू द पावर y इक्वल्स टू y टू द पावर x, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। प्रूफ दैट डी वाई बाई डी एक्स इक्वल्स टू लॉग y log y whole square divided by log y minus 1, log y minus 1, ठीक है, ओके। अब यहां पर आपको शुरू करना है, तो गिवेन e टू द पावर y, y टू द पावर x, ठीक है। अब बोथ साइड अगर मैं log लूं, ठीक है, क्या होगा y log e और इधर x log y, तो y log इट मीन्स log e का वैल्यू तो वन होता है, लिखने का जरूरत नहीं है, तो y इक्वल्स टू क्या होता है x log y, राइट। अब अगर मैं बोथ साइड डिफरेंशिएशन करूं, ये हो जाएगा dy वाई बाई डी एक्स, और ये क्या होगा, ये तो u भी होगा x इंटू डी डी एक्स ऑफ log y, ठीक है, प्लस log y डी डी एक्स ऑफ x, ठीक है। तो उसका करेंगे तो यहां पर क्या होगा डी वाई बाई डी एक्स, डी वाई बाई डी एक्स इक्वल्स टू एक्स इंटू डी डी एक्स ऑफ y, अरे डी डी एक्स ऑफ log y, मतलब वन बाई वाई तो होगा ही, फिर y का डिफरेंशिएशन डी वाई बाई डी एक्स प्लस log y डी डी एक्स ऑफ x तो वन होता है, नो नीड टू राइट, ठीक है। अब यहां पर थोड़ा डी वाई बाई डी एक्स का जो टर्म्स हैं सबको एक साथ लिख लो, वन माइनस एक्स बाई वाई और इधर डी वाई बाई डी एक्स और उधर होगा लॉग वाई, ठीक है। अब यहां पर देखिए वाई माइनस एक्स by y dy by dx equals to log y,
So dy by dx equals to log y by y log y, ठीक है, y log y by y minus x. बट ये तो प्रूफ नहीं है, प्रूफ तो ये है, ठीक है. तो हाउ कैन आई गेट द प्रूफ हियर, क्वेश्चन इज हाउ कैन आई गेट द प्रूफ. ठीक है, ये काम करते हैं, ये जो एक्सप्रेशन है ना इसको वन दे देते हैं, इसको वन दे देते हैं. अच्छा, इसको एक काम करते हैं, इसको थोड़ा नंबरिंग कर दो, ठीक है, फ्रॉम फ्रॉम वन. देखिए प्रूफ में ना ही y माइनस एक्स है ना ही y है, हाँ बट log y है. तो नाउ द क्वेश्चन इज हाउ कैन आई एक्सक्लूड दिस y माइनस एन y फ्रॉम दिस पार्ट. अगर किसी चीज को ये मुझे यहां से भगाना है देन वी शुड यूज द वैल्यू ऑफ दिस पार्ट. ओके, वाई माइनस एक्स का वैल्यू कहां से निकालेंगे, दैट इज नॉट गिवन इन द क्वेश्चन. अगर मैं चाहूं तो मैं यहां पर वैल्यू निकालूं, ठीक है, तो क्या कर सकते हैं, ठीक है, फ्रॉम वन जाओ, देखो फ्रॉम वन क्या लिखा हुआ है, वाई इक्वल्स टू एक्स लॉग वाई, राइट. तो यहां से मुझे किसका वैल्यू निकालना है, वाई माइनस एक्स. तो एक काम करते हैं, बोथ साइड माइनस एक्स लेते हैं, ठीक है. तो मुझे लग रहा है यहां से y माइनस एक्स इक्वल्स टू एक्स कॉमन ब्रैकेट में log y माइनस वन आ गया. देखो log y माइनस वन भी आ गया, देखो प्रूफ में एक log y माइनस वन है. तो y माइनस एक्स का जगह हम लोग ये पुट कर सकते हैं, तो यहां पर लिखो फ्रॉम टू, फ्रॉम टू क्या होगा, डी वाई बाई dx equals to y log y by x log y minus 1. देखो अब फिर से एक चीज एक्स्ट्रा आ गया, एंड what it is it, जस्ट ये y by x, ये y by x का ये जो प्रूफ में तो है नहीं. अब y by x को कैसे यहां से भगाए, देखो यहां से हम लोग निकाल सकते हैं, ये y by x का वैल्यू, ये x को साइड चेंज करके उधर लेके चले जाओ, y by x का वैल्यू देखो क्या आ रहा है, log y है ना, log y, log y by log y minus 1. यहां पर लिखो from 1, ठीक है, y by x का वैल्यू यहां से देखो, ये x को अगर मैं सेकेंड करके नीचे लेके चले जाऊं तो y by x होगा ना, तो log y by log y minus 1. बस प्रूफ हो गया, प्रूफ हो गया, ठीक है. हाँ फिर आएंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन. If y equals to x sin y, if y equals to x sin y, then dy by dx equals to y by x, then bracket x 1 minus x cos y. ठीक है, ये आपको प्रूफ करना है. तो शुरू करते हैं, गिवन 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 y इक्वल्स टू एक्स साइन वाई, ठीक है.
अब नॉर्मली ये तो मुझे लग रहा है कोई नॉर्मल क्वेश्चन ही है, ऐसा कोई मैटर तो यहाँ पर होना नहीं चाहिए। तो डी वाई बाई डी एक्स, और इधर भी यू इंटू वी होगा, दैट मीन्स एक्स डी डी एक्स ऑफ साइन वाई प्लस साइन वाई डी डी एक्स ऑफ क्या होगा एक्स। तो डी वाई बाई डी एक्स इक्वल टू एक्स डी डी एक्स ऑफ साइन वाई, मतलब क्या होगा कॉस वाई, और वाई का डिफरेंशिएशन डी वाई बाई डी एक्स, और इधर साइन वाई। तो डी वाई बाई डी एक्स का जो टर्म्स है उसको मैं एक साथ रखे, तो अगर ऐसे लिखूं, देखो ये डायरेक्ट प्रूफ ही तो आ गया है, ऐसा कुछ है नहीं क्वेश्चन में, है कि नहीं। तो यहाँ पर देखो साइन वाई उधर है कि नहीं, देखिए आ गया। तो अब यहां से आराम से प्रूफ हो जाएगा, डी वाई बाई डी एक्स इक्वल्स टू साइन वाई बाई वन माइनस एक्स कॉस वाई। अब प्रूफ में तो साइन वाई था नहीं, साइन वाई करके जब यहां पर देखो वाई बाई एक्स है, हाउ कैन आई गेट दिस वाई बाई एक्स हियर नाउ फ्रॉम दिस वन। ये देखो साइन वाई का वैल्यू यहां से देखो, ये एक्स अगर सचिन चर को होके लेफ्ट साइड में जाएगा, कहाँ जाएगा, y के नीचे जाएगा, तो दैट मीन्स y बाई एक्स इक्वल टू साइन वाई हम लोग लिख सकते हैं, ठीक है ना। तो वही लिखो साइन वाई की जगह y बाई एक्स वन माइनस एक्स कॉस वाई। तो साइड में ये लिखना पड़ेगा, सिंस साइन वाई इक्वल्स टू वाई बाई एक्स फ्रॉम वन, बस हो गया प्रूफ्ड। डी वाई बाई डी एक्स इक्वल्स टू, बस प्रूफ हो गया, लिख लो प्रूफ्ड, है कि नहीं। ठीक है आ गया। फिर नेक्स्ट जाएंगे, इफ कॉस एक्स टू द पावर वाई एंड कॉस वाई टू द पावर एक्स, देन फाइंड डी वाई बाई डी एक्स। वेरी सिंपल क्वेश्चन, एकदम सिंपल क्वेश्चन है। तो वो से लॉग ही लेंगे, देखो दोनों में साइड में तो वेरिएबल पावर्स दिखाई दे रहा है, तो लॉग ले लेंगे, और बीच में प्लस माइनस साइन भी नहीं है, इक्वल साइन है, तो लॉग तो ले ही सकते हैं। कॉस एक्स टू द पावर वाई एंड हियर लॉग कॉस वाई टू द पावर एक्स। अब पावर तो सामने आता है, वाई लॉग कॉस एक्स और एक्स लॉग कॉस वाई, वाई वन बाई कॉस एक्स, कॉस एक्स का डिफरेंशिएशन माइनस साइन है, इक्वल्स टू एक्स वन बाई कॉस वाई का डिफरेंशिएशन माइनस साइन वाई। अब वाई का डिफरेंशिएशन डी वाई बाई डी एक्स, ये भी तो आपको करना पड़ेगा, है कि नहीं। ठीक है, अच्छा यहां पर यू इंटू भी, बोथ साइड यू इंटू भी स्ट्रक्चर है, यू भी यू भी। नाउ यू कैन यूज द फॉर्मूला वाई डी डी एक्स ऑफ लॉग कॉस एक्स प्लस लॉग कॉस एक्स डी डी एक्स ऑफ वाई, वेरी सिंपल। फिर एक्स डी डी एक्स ऑफ लॉग कॉस वाई प्लस लॉग कॉस वाई डी डी एक्स ऑफ एक्स, ठीक है ना। तो वही सेम प्रोसेस चल रहा है हर एक जगह, डी वाई बाई डी एक्स का टर्म्स में एक साथ लाऊंगा, और डी वाई बाई डी एक्स को छोड़ के जो टर्म्स है वो राइट साइड में जाएगा, देन यू शुड टेक द कॉमन एंड यू नीड टू फाइंड द वैल्यू ऑफ डी वाई बाई डी एक्स। ठीक है, एक ही चीज घूम फिर के एक ही चीज आ रहा है, वन बाई कॉस एक्स और कॉस एक्स का डिफरेंशिएशन माइनस साइन एक्स। ठीक है, तो फिर लॉग कॉस एक्स तो यहाँ पर रह जाएगा, ठीक है ना, और डी डी एक्स ऑफ वाई मीन्स वाई बाई एक्स, सॉरी डी वाई बाई डी एक्स, ये एक्स है, डी डी एक्स ऑफ लॉग कॉस वाई, लॉग कॉस वाई, लॉग लॉग कॉस वाई, दैट मीन्स यहाँ पर एक्सप्रेशन कितना है, लॉग और कॉस दो दो एक्सप्रेशन है,
और y भी एक एक्सप्रेशन है, तीन एक्सप्रेशन है, तो फर्स्ट क्या होगा लॉग के लिए होगा, दैट मीन्स वन बाई कॉस वाई, ठीक है। फिर कॉस वाई का कितना होगा माइनस साइन वाई, एक लाइन में कर रहे हैं माइनस साइन वाई, फिर y का कितना होगा dy बाई डी एक्स, बस हो गया। मतलब आपने तीन लाइन बचा लिया यहाँ, ठीक है, log cos y और डी डी एक्स ऑफ x मतलब तो वन है, एकदम सिंपल है। तो यहाँ पर माइनस y sin x बाई cos x को आप tan x भी लिख सकते हैं, प्लस log cos x dy बाई डी एक्स इक्वल्स टू माइनस x, यहां पर tan y लिख सकते हैं, dy बाई डी एक्स प्लस log cos y। तो अब dy बाई डी एक्स का जितना सारा टर्म्स हैं सबको एक साथ लिखो, और एक्सेप्ट dy बाई डी एक्स जो टर्म्स हैं वो सबको राइट साइड में लेके चले जाओ, मिल जाएगा तुम्हें आंसर, ठीक है, लिख लो। और इसमें तो नथिंग इज लेफ्ट फॉर मी हियर, यू कैन सॉल्व बाय योरसेल्फ, ओके। तो कर लो, क्या होगा डी वाई बाई डी एक्स का टर्म्स एक साइड में लो, फिर उसके बाद कॉमन ले लो log cos x प्लस x tan y, इधर क्या होगा log cos y प्लस y tan x, बस हो गया। तो dy वाई बाई डी एक्स क्या है, dy वाई बाई डी एक्स इक्वल्स टू log cos y प्लस वाई टेन एक्स डिवाइडेड बाई log cos x प्लस x tan y, हो गया। ये है dy बाई डी एक्स का वैल्यू, ठीक है। देखिए ये सब क्वेश्चन जो है ना बहुत सिंपल है, देखने में बहुत टफ लगता है बट करने में बहुत इजी होता है ये सब क्वेश्चन, ठीक है। तो घबराना नहीं है, जस्ट यू नीड टू सॉल्व दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन, ओके। एक लास्ट क्वेश्चन कर लेंगे, उसके बाद आज के लिए हम लोग स्टॉप करेंगे, ठीक है। तो लिखो, इफ इफ एक्स माइनस वाई इंटू ई टू द पावर एक्स बाई एक्स माइनस वाई इक्वल्स टू ए, ठीक है, आपको प्रूफ करना है कि वाई इंटू डी वाई बाई डी एक्स प्लस एक्स इक्वल्स टू ट्वाइस वाई, ठीक है, ओके। तो एक्स माइनस वाई ई टू द पावर एक्स बाय एक्स माइनस वाई इक्वल्स टू ए, ठीक है। फिर इसको क्या करें, है यहां पर तो ई जो है ना ई इसके साथ है, है कि नहीं। अच्छा, इसको कैसे क्या करना है बोलो, लॉक तो लेना ही है बोथ साइड, अदर देन दैट वी डोंट हैव एनी अदर ऑप्शन, कुछ ऑप्शन नहीं है मेरे पास, ठीक है। तो करते हैं, देखते हैं क्या होता है, ठीक है। बोथ साइड लॉग लेते हैं, लॉग एक्स माइनस वाई इंटू ई टू दी पावर एक्स बाई एक्स माइनस वाई, ठीक है, और उधर लॉग ए। अब लॉग ए बी, लॉग ए बी उसको तो हम लोग स्प्लिट कर सकते हैं, लॉग ए प्लस लॉग बी, है कि नहीं। तो क्या होगा, लॉग एक्स माइनस वाई प्लस लॉग ई टू दी पावर एक्स बाई एक्स माइनस वाई, और इधर लॉग ए, ठीक है। तो लॉग एक्स माइनस वाई और इधर पावर जो है ना वो सामने आ जाएगा, एक्स बाई एक्स माइनस वाई और लॉग ई रहेगा, है कि नहीं। लॉग ई इसका वैल्यू तो वन है, तो जरूरत नहीं है लिखना, ऐसा है कि नहीं। अच्छा, अब अगर बोथ साइड डिफरेंशिएशन करें, डी डी एक्स ऑफ लॉग एक्स माइनस वाई प्लस डी डी एक्स ऑफ एक्स बाई एक्स माइनस वाई इक्वल्स टू लॉग ए का डिफरेंशिएशन तो जीरो, लॉग ए इज कॉन्स्टेंट, कॉन्स्टेंट का डिफरेंशिएशन जीरो होता है। अब इसका डिफरेंशिएशन देखिए, वन बाई एक्स माइनस वाई है,
तो डी एक्स ऑफ आप एक्स माइनस वाई लिखेंगे, ठीक है नहीं, प्लस सॉरी प्लस नॉट इक्वल प्लस, ये क्या होगा, ये तो यू बाई भी होगा, तो करो यू बाई भी क्या करें, एक्स माइनस वाई होल स्क्वायर, इधर होगा एक्स माइनस वाई डी डी एक्स ऑफ एक्स माइनस एक्स इंटू डी डी एक्स ऑफ एक्स माइनस वाई, ठीक है, और उस साइड में तो जीरो है, तो वन बाई एक्स माइनस वाई वन माइनस डी वाई बाई डी एक्स प्लस, इधर क्या है एक्स माइनस वाई होल स्क्वायर रहेगा और एक्स माइनस वाई माइनस एक्स ब्रैकेट में वन माइनस डी वाई बाई डी एक्स इक्वल्स टू जीरो, ठीक है। अब मुझे तो लगता है यहां पर एलसीएम लेना ज्यादा यूजफुल रहेगा, ठीक है, एलसीएम अगर लेंगे तो देखो तो ऐसा होगा एक्स माइनस वाई वन माइनस डी वाई बाई डी एक्स प्लस एक्स माइनस वाई माइनस एक्स माइनस माइनस प्लस एक्स इंटू डी वाई बाई डी एक्स इक्वल्स टू जीरो। देखो एलसीएम लेने से ऐसा कुछ स्ट्रक्चर तुम्हें मिलेगा, ठीक है, तो यहां पर जो है ना जो वही टर्म होगा, दैट मीन्स एक्स माइनस एक्स इंटू डी वाई बाई डी एक्स, ठीक है, फिर माइनस वाई माइनस माइनस प्लस वाई इंटू डी वाई बाई डी एक्स, फिर प्लस एक्स माइनस वाई माइनस एक्स प्लस एक्स इंटू डी वाई बाई डी एक्स इक्वल्स टू जीरो। भाई यहाँ पर बहुत सारा कैंसिल होता है, एक्स एक्स कैंसिल, ये और ये कैंसिल होता है, ठीक है ना, तब जो है ना ये तो सिंपल है एकदम, जो डी वाई बाई डी एक्स का टर्म्स है उसको एक साथ ले लो, डी वाई बाई डी एक्स का कितना टर्म्स है यहाँ पर, एक ही टर्म दिखाई दे रहा है भाई, एक ही टर्म वाई इंटू डी वाई बाई डी एक्स, और बाकी क्या है इधर एक्स प्लस एक्स ट्वाइस एक्स और माइनस वाई। अरे भाई यहाँ पर तो ट्वाइस एक्स माइनस वाई, तुम्हें प्रूफ क्या करना है, हाँ लग रहा है तो प्रूफ आ गए रे भाई, ये तो ट्वाइस वाई है, ट्वाइस वाई प्लस एक्स, ट्वाइस वाई प्लस एक्स, ओ यहाँ पर एक माइनस वाई, यहाँ पर एक माइनस वाई है, माइनस ट्वाइस वाई, ठीक है, और इधर एक्स प्लस, ओ एक्स यहाँ पर एक्स है नॉट प्लस एक्स, ठीक है, एक्स यहाँ पर एक्स है ट्वाइस एक्स नहीं होगा, ठीक है, अच्छा तो ये एक्स लो माइनस ट्वाइस है, तो आ गया वाई डी वाई बाई डी एक्स प्लस एक्स इक्वल्स टू ट्वाइस वाई, ठीक है। सो these are all the questions from the logarithmic function and I think you need to solve this type of questions from the better conveniences and for the better so that you can get the better marks in the logarithmic function differentiation, okay, so in the next lecture we will start parametric form of the equation, very very important, har saal ek question aata hai from the parametric form and your duty is to solve the NCERT whole NCERT exercise questions from the logarithmic functions and from the Adi Sharma also, okay, just and let me check your practice, while you are practicing just let me check these things, okay, or sufficient for today, milte next lecture mein, till then stay safe, stay healthy, bye and Jai Hind.